डॉक्टर साहब क्या ये सच है कि कुछ लोग अस्सी साल के होकर भी जवान लगते हैं हाँ बिल्कुल ऐसा मुमकिन है लेकिन सच तो यह है कि जवान रहना साइंस का कमाल नहीं रोजाना की जिंदगी के सोलह छोटे छोटे उसूलों का कमाल है और आज मैं तुम्हें वही सोलह खुफिया उसूल बताने जा रहा हूं जो बुढ़ापे को भी कन्फ्यूज कर देते हैं दोस्तों जब बात सेहत की आती है तो कोई फौरी हल नहीं होता है ये कोई मंजिल नहीं जहां एक बार हम पहुंच जाए तो सब कुछ ठीक हो जाएगा सेहत एक मुसलसल सफर है और हमें सेहत का ये सफर जारी रखना है जिस तरह किसी भी सफर के कुछ उसूल होते हैं और अगर उन उसूलों पर अमल न किया जाए तो आपको हादसा पेश आ सकता ही इसी तरह हमारी सेहत के सफर के भी कुछ उसूल हैं जिन पर अमल करके न सिर्फ हमारी जिंदगी आसान होती है न सिर्फ हम सेहतमंद रहते हैं बल्कि हम अपनी जिंदगी से ज्यादा लुत्फानंदोज होने के काबिल भी होते हैं तो आज की इस वीडियो में हम आपको सेहत के ऐसे 16 उसूलों के बारे में बताएंगे जिन पर अमल करके आप हमेशा सेहतमंद रह सकते हैं लिहाजा जल्दी से कलम और कागज़ लेकर बैठें और उन तमाम उसूलों को लिखकर ऐसी जगह रखें जहां आप उन्हें रोजाना देख सकें ताकि आपको ये तमाम उसूल अच्छी तरह याद रहे तो आइये बगैर किसी तखीर के इस दिलचस्प वीडियो को शुरू करते हैं और इन तमाम असूलों के बारे में पूरी तफसील से जानते हैं आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube चैनल डॉक्टर एएसएन हेल्थी हमेशा दोस्तों क्योंकि इस वीडियो में बहुत से उसूल बयान करने हैं इसलिए आज हम उन्हें ज्यादा तफसील से नहीं बताएंगे ताकि ये वीडियो ज्यादा लंबी ना हो जाए हम कोशिश करेंगे आपको मुख्तसर अंदाज में सब कुछ इस तरह समझा सकें कि आप ये सब अच्छी तरह समझ सकें लेकिन फिर भी अगर आपको कोई बात समझ ना आए तो आप हमसे नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं और हां हमने इस वीडियो को बनाने और उन तमाम असूलों को जमा करने के लिए बहुत मेहनत की है इसलिए अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है और अगर आपको इस वीडियो से कोई फ़ायदा होता है तो सबसे पहले वीडियो को लाइक करें और शेयर करें पहला उसूल यह है कि आपको हमेशा अपने खाने में सीधा नमक का इस्तेमाल करना चाहिए सींधा नमक जिसे राक साल्ट गुलाबी नमक और हमालियाई नमक भी कहा जाता है ये सफ़ेद नमक की तरह जिसमें पानी की ज्यादा मिकदार को रोकता नहीं है और ये ब्लड प्रेशर को भी नहीं बढ़ाता इसलिए इसे खाने से आपकी सेहत पर ज्यादा मनफी असरात नहीं पड़ते हैं दूसरा उसूल यह है कि रात को खाना खाने के बाद आपको कम अजकम पांच सौ कदम जरूर चलना चाहिए कदीम तिब के मुताबिक रात का खाना खाने के बाद चहलकदमी से आपका वजन कम होता है गैस और तेजाबियत नहीं होती और आपको अच्छी नींद भी आती है दोस्तों तीसरा उसूल ये है कि आपको खाना खाने के कम अज़ कम आधे घंटे बाद पानी पीना चाहिए खाना खाने के फ़ौरन बाद पानी पीने से हाज़मा कमज़ोर होता है और वज़न भी बढ़ता है खाना खाने के फ़ौरन बाद पानी पीने से आपके मैदे में सूजन आती है और आपका पेट फूलने लगता है चौथा यह है कि आपको दिन में तीन से चार लीटर पानी ज़रूर पीना चाहिए ऐसा करने से आप पेट की तकरीबन हर किस्म की बीमारी से बच जाएंगे आपको कभी भी गुर्दे की पथरी नहीं होगी और नुकसानदेह जहरीले मादे भी जिस्म से साफ होते रहेंगे पांचवा उसूल यह है कि सुबह उठने के बाद एक गिलास नीम गर्म पानी जरूर पिए और सुबह उठते ही नीम गर्म पानी से आंखें धो लें आपको अपने ऊपर ठंडा पानी भी छिड़कना चाहिए यह आपके जिस्म को डिटॉक्सिफाई करता है और आपकी बिनाई को बेहतर बनाता है छठा उसूल यह है कि आपको खाना पकाने के लिए रिफाइंड तेल का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए इसके बजाय गाय का घी इस्तेमाल करें रिफाइंड तेल बहुत ज्यादा केमिकल प्रोसेसिंग के बाद बनाया जाता है और यह आपकी सेहत के लिए बहुत नुकसानदेह है अगर आप गाय के घी की, की इस्तात नहीं रखते तो आप सरसों का तेल नारियल का तेल अटिल का तेल इस्तेमाल कर सकते हैं सातवां असूल दोस्तों यह है कि आप अप अपने खाने में ज्यादा से ज्यादा रंग बिरंगी चीजें इस्तेमाल करें यानी आपको अपने खाने को रंगीन बनाना है और सफेदी से बचना है अपनी खुराक में रंग बिरंगी सब्जियों और फलों को शामिल करने से आपको बहुत सारे विटामिन मिनरल्स और प्रोटीन हासिल होते हैं जो आपकी सेहत के लिए फ़ायदा मंद है दोस्तों हमारा आठवां उसूल इसी उसूल की तोसी है और वो ये है कि आप अपनी खुराक में सफ़ेद चीजों से परहेज करें जैसे सफेद चीनी सफेद नमक सफेद चावल और सफ़ेद आटा ये तमाम चीजें आप कम से कम इस्तेमाल करें आप बिल्कुल भी इस्तेमाल ना करें वजह इसकी ये है कि ये तमाम चीज़ें कैलोरीज से भरी हुई होती हैं और उनमें बहुत कम फाइबर होता है इसलिए उन्हें खाने से आपको मोटापे की शिकायत हो सकती है आपको कब्ज़ हो सकता है और जिस्म को उनसे बहुत कम अज्जा हासिल होते हैं ये सब चीज़ें नुकसान का बाइस बनती है नवा उसूल ये है कि रात के खाने में आपको कभी भी दही राज और चावल नहीं खाना चाहिए तिब्बी तहक़ीक के मुताबिक रात को ये चीज़ें खाने से मेदे में गैस बनती है तेज़ाबियत पैदा होती है और वज़न बढ़ने का मसला पैदा होने लगता है इसलिए अगर आपको ये चीजें खाने की जरूरत है तो आपको उन्हें हमेशा दिन के वक्त खाना चाहिए दसवां असूल ये है कि आपको कभी भी सुबह खाली पेट चाय और काफ़ी नहीं पीनी चाहिए खाली पेट चाय और काफ़ी पीने से मेदे में तेजाबियत बढ़ जाती है और भूख कम हो जाती है अगर आपने सुबह चाय पीनी है तो हमेशा सुबह नाश्ते में हल्की फुल्की चीज़ खाएं और उसके बाद ही चाय या काफ़ी पीएं। ग्यारहवां उसूल ये है कि रात को कभी भी भारी खाना नहीं खाना चाहिए ऐसा करने से वज़न बहुत तेज़ी से बढ़ता है हमारा मेटाबॉलिज्म सुस्त हो जाता है और ज़ियाबीतस कोलेस्ट्रोल और यहां तक कि हार्ट अटैक का ख़तरा बढ़ जाता है बारहवाँ उ यह है कि आपको हर रोज़ एक सेब खाना चाहिए मुझे यकीन है कि आपने ये बात पहले भी सुनी होगी कि रोजाना एक सेब खाना डॉक्टर को अब से दूर रखता है इसलिए आपको भी इस उसूल पर अमल करना चाहिए और आपको हर रोज़ एक पूरा सेब जरूर खाना चाहिए क्या रहवा उसूल यह है कि आपको रोजाना दस हज़ार कदम चलना चाहिए आप इसको एक हदफ की तरह रखें रोजाना इस हदफ को हासिल करने की कोशिश करें आजकल हम सबके पास स्मार्टफोन है तो हर स्मार्टफोन में कोई न कोई ऐसी ऐप ज़रूर होती है जो आपके क़दमों को ट्रैक करती है इसलिए स्मार्टफोन के जरिए आप रोज़ाना अपने कदमों को शुमार करें और इस बात को यकीनी बनाएं कि आप रोज़ाना कम अज़ कम दस हज़ार कदम चलते हैं अगर आप शुरू में इतना नहीं चल पा रहे हैं तो आपको शुरू में कम अज कम पाँच हज़ार से सात हज़ार कदम चलना चाहिए और आहिस्ता आहिस्ता इसे दस हजार कदमों तक बढ़ाना चाहिए चहल कदमी सेहत के लिए बहुत अच्छी और आसान तरीन वर्जिश है इससे ज्यादीतस मोटापा बिल्ड प्रेशर और हार्ट अटैक वगैरह जैसी कई बीमारियों का खतरा काफी हद तक कम हो जाता है चौदहवा उसूल यह है कि आपको रोजाना एक गिलास लीमो पानी जरूर पीना चाहिए लीमो पानी पीना आपको मोटापे से बचाएगा जिसम को डिटॉक्स भी करेगा लीम विटामिन सी का एक बहुत बड़ा जरिया है विटामिन सी के इस्तेमाल से आपकी कुवत मुदाफियत में इजाफा होता है और आप मौसमों की तब्दीली के दौरान पैदा होने वाली मुख्तलिफ छोटी बड़ी बीमारियों से भी महफूज रहते हैं पंदर हवा यह है दोस्तों के अब दोपहर के खाने से आधा घंटा पहले एक बड़ा प्याला सलाद जरूर खाएं सलाद खाना सेहत के लिए बहुत फायदा मंद है आप दिन में किसी भी वक्त सलाद खा सकते हैं रात के वक्त सलाद न खाएं लेकिन अगर आप दोपहर के खाने से आधा घंटा पहले सलाद खा लें तो इससे आपको बहुत से फायदे हासिल होते हैं इससे आपकी शुगर कंट्रोल में रहती है मोटापा कम होता है जिसमें तोनाई बढ़ जाती है और आपका हाजमा भी बेहतर होता है सोलहवा उसूल जो कि हमारा आज का आखिरी उसूल है दोस्तों सोलहवा उसूल यह है कि आपको हमेशा बैठकर पानी पीना चाहिए और घूंट घूंट करके पानी पीना चाहिए आपको कभी भी पूरा गिलास पानी एक साथ नहीं पीना चाहिए और न ही खड़े रह कर पानी पीना चाहिए पानी से मुतालिक एक और बात जो आपको जहन में रखनी चाहिए वो ये है कि आपको कभी भी बहुत ठंडा पानी नहीं पीना चाहिए अगर आप हमेशा नीम गर्म पानी इस्तेमाल करते हैं और अगर आप उसकी आदत बना लें तो आपको कभी भी पेट की बीमारी नहीं होगी आपका कोलेस्ट्रोल भी कम हो जाएगा आपका जिस्म भी डिटॉक्स हो जाएगा और मोटापा भी कम होना शुरू हो जाएगा वैसे अगर गर्मियों का वक्त है और आप नीम गर्म पानी नहीं पी सकते आपको यह पसंद नहीं तो ऐसी सूरत में आप नॉर्मल रूम टेम्परेचर का पानी पी सकते हैं आप फिर घड़े का पानी भी इस्तेमाल कर सकते हैं तो दोस्तों ये वो सोला उसूल हैं अगर कोई शख्स उन पर अमल करना शुरू कर दे तो वो कई तरह की बीमारियों से खुद को एक सौ फीसद बचा सकता है याद रखें सेहतमंद रहना इतना भी मुश्किल नहीं जितना हम सोचते हैं जरूरत है तो सिर्फ सही चीजों को अपनाने और गलत चीजों से बचने की कुदरत ने हमारे जिस्म को इस तरह बनाया है दोस्तों के हमारा जिस्म अपनी बीमारी को खुद ही ठीक कर सकता है हर बीमारी से लड़ सकता है और इसे खुद ही ठीक कर सकता है लेकिन इसके लिए जरूरी है कि हम अपने जिस्म को ऐसा माहौल ऐसी गजाइत दें कि वो ये काम सही तरीके से कर सके दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको आज की वीडियो जरूर पसंद आई होगी और आपने इससे कुछ नया सीखा होगा अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक करें अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को सबके साथ शेयर भी करें मैं डॉक्टर ए एस एन इस वादे के साथ रुख्सत लेता हूं कि मैं आपसे इस चैनल पर एक नई और बहुत अच्छी वीडियो में दोबारा मिलूंगा तब तक अपना ख्याल रखें हंसते रहें मुस्कुराते रहें हर रोज कुछ नया सीखते रहें ताकि आप रह सकें हेल्थी हमेशा अल्लाह हाफिज